नाम मेरा सुबह सिंह, जमुनानगर डिस्ट्रिक्ट और हरियाणा। और जानवर मेरे पास 22 हैं। जैसा कि मेरी हर गर्मी में दूध मेरे पशुओं का टूट जाता था। ठीक है, मेरे जो 26 लीटर गायें दूध देती थी वो 18 से 15 लीटर के आसपास ही रह जाता था। और अब जो मेरा सेलिस खाने से वो 26 लीटर जो दूध दे रही थी वो एनिमल मेरा, वो 23 से 22 लीटर के पास रहा है अब की गर्मी में, जिसमें गर्मी भी बढ़ी है आपके बार। उस चीज़ का सैलेज पे ही फ़र्क पड़ा। हाँ जी, मेरा नाम अवतार सिंह, अम्बाड़ा शहर, अपना दुर्गानगर में रहने वाला जी। मेरे को 20-22 पशु हैं, डंगर हैं। और मैं सैलेज यानी कि 25 महीने के आसपास डालना स्टार्ट किया है मैंने। अब मेरा पहले से दूध भी थोड़ा बड़ा है और बाकी मेरे पशुओं की सेहत बिल्कुल ठीक है जी। पहले से चमक उनमें बिल्कुल ग्रोथ अच्छी है रही पशुओं की। तो जी आप थोड़ा कैमरा सेट भी दे जाओ, ये बेल रखना है जो बहुत आसान है हमारे लिए। इसको हम कहीं पर रख सकते हैं, यानी कि रोड पर कहीं भी लगा सकते हैं, थोड़ी जगह में कवर हो जाता है, इसलिए बहुत ही आसान है ये रखना। सेहत भी में फ़र्क है, वो उसके चमक है जो बालों के ऊपर शाइनिंग है वो बहुत बढ़िया आ रही है इससे खिलाने से। अभी स्टार्ट किया है मैंने, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ मुझे डालते हुए, और पहले से बहुत फ़र्क है जी। 1.5-2 लीटर का फ़र्क पड़ जाएगा एक पशु में, या 4 लीटर भी है। 1-2 गाय ने 4 लीटर भी हमारे ने दूध दिया है इससे खिलाने से, इसलिए दूध बहुत अच्छा